नमस्कार दोस्तों हल्दी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। पुराने समय से ही हल्दी को डायबिटीज, लीवर की समस्या, मुहासों और त्वचा आदि के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता रहा है। एंटीऑक्सीडेंट व एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर हल्दी फ्री रेडिकल्स से लड़ने में मदद करती है और शरीर में होने वाले दर्द से, सूजन से छुटकारा दिलाती है। इसमें मौजूद कैल्शियम, मिनरल्स और अन्य पोषक तत्व शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाते हैं। अगर आपको हेल्दी रहना है तो रोज हल्दी वाली चाय पिएं। हल्दी वाली चाय के ढेर सारे गुण होते हैं जिससे आपके पूरे शरीर को लाभ मिलते हैं। आइए कैसे बनाना है हल्दी वाली चाय। हल्दी की चाय बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए ताजी हल्दी मिल जाए तो बहुत अच्छा, अन्यथा आप हल्दी पाउडर या गांठ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको 1.5 से 2 कप पानी, आधा चम्मच अदरक बारीक कटे हुए या कूट लें, 1 चम्मच हल्दी पाउडर या ताजी हल्दी बारीक कटी हुई, आधा नींबू और 1 चम्मच शहद चाहिए। इसे इस तरह बनाएं। सबसे पहले 1.5 से 2 कप पानी को उबालें। इसमें आधा चम्मच अदरक के टुकड़े डालें। इस पानी में 1 चम्मच हल्दी पाउडर या साबुत हल्दी के टुकड़े डालें। इसे लगभग 4 से 5 मिनट तक उबालें। अब आंच को बंद कर दें और चाय को ढक दें। 5 से 7 मिनट के बाद इस चाय को छानकर कप में निकालें। अब आधा नींबू का रस और 1 चम्मच ऑर्गेनिक शहद मिलाकर इसे पिएं। आप चाहें तो नींबू के रस की जगह संतरे का रस भी प्रयोग कर सकते हैं। ये चाय किडनी के लिए भी फायदेमंद है। जी हाँ, अदरक और हल्दी दोनों में ही एंटी इंफ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं। साथ ही ये बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने में भी मदद करते हैं। अदरक के सेवन से आपका पाचन तंत्र बेहतर होता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और मूत्रवर्धक गुणों के कारण इसके सेवन से आपको बार बार यूरिन आता है। बहुत पहले से ही यूरिनरी सिस्टम से जुड़ी समस्याओं के इलाज में अदरक का इस्तेमाल किया जाता है। अदरक में मौजूद जिंजरोल नामक तत्व स्टोन के छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर यूरिन के साथ आसानी से बाहर निकल जाते हैं। इस प्रक्रिया में कोई दर्द भी नहीं होता है। हल्दी ब्लड साफ करने में मदद करती है जिससे किडनी की सेहत बेहतर बनती है। इसमें मौजूद करक्यूमिन नामक एंटीऑक्सीडेंट आपको कई अन्य तरह की बीमारियों से बचाने में भी मदद करता है। इसके नियमित सेवन से किडनी में होने वाली सूजन कम होती और टॉक्सिन को शरीर से बाहर निकालने में मदद मिलती है। डायबिटीज में भी फायदेमंद है ये। जी हाँ, हल्दी में मौजूद करक्यूमिन नामक तत्व ब्लड शुगर को कम करता है और ग्लूकोज के चयापचय को यानी मेटाबॉलिज्म को बढ़ाकर मधुमेह को नियंत्रित रखता है। दिन में भोजन के 1 घंटे के बाद हल्दी वाली चाय पीना बहुत फायदेमंद होता है, लेकिन डायबिटीज के मरीजों को इस चाय में शहद नहीं डालना चाहिए, बल्कि इसे ऐसे ही पीना चाहिए। साइनस का दर्द होगा दूर। जी, साइनस के सबसे सामान्य लक्षणों में अक्सर होने वाला दर्द शामिल है। आपकी आंखों के ऊपर और नीचे और कान के पीछे कई प्रकार के साइनस होते हैं। इससे दर्द का अनुभव ऊपरी जबड़े और दांत, आंखों के बीच, नाक के दोनों तरफ और माथे में भी हो सकता है। अगर आप नियमित हल्दी वाली चाय पीते हैं तो आपको साइनस की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही इससे आपको स्किन डिजीज, सर्दी जुकाम और बालों से संबंधित रोग भी दूर होते हैं। दोस्तों, इसके अलावा हल्दी वाली चाय पीने के और भी ढेर सारे से फायदे हैं, तो आप इसे अपने आहार में जरूर शामिल करें। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।